Hello guys, welcome back on this PD Pointer History series by me Shreyansh Nigam. I am your educator and faculty of history on Ashish Malik IAS Academy YouTube channel. Guys, in this part number 5 of Industrial Revolution, today we are going to sum up this theme and there are so many important topics that we will be discussing in this video that I think so very important regarding the Industrial Revolution kyunki hum logo ne in the part 1 of the video I told you a lot about the beginning that how industrial revolution has begun and why it mainly dominated in England, Britain. And then in part number 2, I told you about the raw materials. Then in part number 3, I told you about the transport and the canal system in which transport. I told you about the training, jo trains hoti thi unke bare mein maine aapko samjhaya tha. Okay. So and in after that part number 4. Also, and this in part number 5, today we will be dealing with कल जो हम लोग ने मैंने आपको part number 4 में protest के बारे में पढ़ाया था. अब उन्हीं protest की वजह से क्या reforms हुए हैं उन laws में, जो basically जो labor laws जिस तरीके से बोलते हैं जिस चीज़ को, वो release हुए. तो उन सारी चीज़ों के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग समझेंगे. मैं आज आपको उसके बारे में पढ़ाने वाला हूँ, तो वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखिएगा. सो राइट नाउ वी आर डीलिंग विद थीम नंबर 9, Industrial Revolution, and after this from tomorrow you will be getting about the displacing indigenous people. So please do subscribe the channel and also please do follow the whole PT Pointer History series, because it will definitely give you a clear outlook of the complete history of NCRT. So these four epic batches have recently started on 3rd of August. Guys, recently abhi 3rd of August ko ek ye batches start hue hain. So agar ab में से कोई भी 2020-2021 और 2022 की प्रिपरेशन कर रहा है एंड यू वांट टू ज्वाइन द एन अकेडमी प्लस प्लेटफॉर्म, देन इट विल बी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू नो दैट दिस रिफरल कोड हेल्प यू इन गेटिंग 10% इंस्टेंट डिस्काउंट. अगर आपको इंस्टेंट 10% डिस्काउंट चाहिए इन योर सब्सक्रिप्शन फीस, यू कैन यूज़ दिस रिफरल कोड आशीष मलिक 10 एंड सो प्लीज़ रिमेंबर दिस कोड. ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग that Disha 365 current affair books by divided in volume 1 and here you can see volume 2. Means these books are highly in a descriptive manner covering all concepts and are very helpful for your overall preparation. So these books give you variety of options like prelims and mains practice sets, the prelims snippets for the quick revisions. Also these books give you MCQs with a proper explanation, so it means that a lot to learn by these books. So guys, link jo hai description box mein hai. Saathi these books are available on Amazon and Flipkart also. So one more very big announcement, that recently a new book by Ashish Malik sir is available, launched. So this book is about 1000 most probable IAS prelims MCQs and additional 500 previous year questions are also in this book. So it means that by these three books, means volume 1, volume 2 of Disha 365 and also this 1000 most probable IAS prelims questions, you can cover your 70% syllabus. So guys, link is in the description box, purchase it as soon as possible. So talking about the series, right now I am teaching you class 11th NCRT history book. So following this series you will be getting the comprehensive understanding of events, jo ki from the very first day I am telling you each and every event and on each and every nook and corner of the events, and also the complete coverage of timeline which we are doing parallelly. Apart from this, keywords and terminologies which sometimes create a lot of confusion, but unko bhi main aapke liye completely clear karta hua chal raha hu, and also topic wise questions. Theek hai, so it means a lot to learn by this series and you can completely rely. सो टॉपिक वाइज क्वेश्चन के बाद यहाँ पे आप देखेंगे दैट टेलीग्राम चैनल है हमारा, एंड इफ स्टिल यू हैव नॉट ज्वाइन दिस टेलीग्राम चैनल दैन प्लीज़ डू ज्वाइन दिस चैनल, बिकॉज दिस चैनल विल हेल्प यू टू गेट इन ओवरऑल ई PDFs एंड पार्ट्स एंड ऑफ ऑल दीज नोट्स ऑफ ऑल दीज वीडियोज एंड ऑल्सो अ गुड एटमोसफेयर फॉर योर ओवरऑल UPSC प्रिपरेशन. ठीक है, सो चलिए लेट्स बिगिन विद द टुडेज वीडियो. गाइज, दिस इज थीम नंबर 6 ऑफ आर टाइम लाइन विच इज 1700 to 2000. ठीक है, बट दिस इज़ एक्चुअली थीम नंबर 5 ऑफ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन. सो आप इस चीज़ के ऊपर कन्फ्यूज मत होइएगा, प्लीज़ डू नॉट गेट कन्फ्यूज. दिस इज़ थीम नंबर 9 और आज हम लोग बेसिकली बात करने वाले हैं कि जो रिफॉर्म्स आए कल, जैसे कि हम लोग ने आपको बताया था कि वल्नरेबल सिचुएशंस जो वुमेन की
एंड साथ ही साथ जो चिल्ड्रेन थे उनकी जो सिचुएशन थी इन इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, दैट हाउ इंडस्ट्रियलिस्ट किक आउट द मेंस हु बेसिकली आर्ग्यू अलॉट, हु बेसिकली डिमांड्स अलॉट, हु बेसिकली नीड मोर वेजेस, उनको हटा करके जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो वुमेन्स को एंड चिल्ड्रेंस को मेनली एम्प्लॉय कर रहे थे अपनी इंडस्ट्रीज़ में, सो दैट वो, क्योंकि बेसिकली जो चिल्ड्रेन एंड वुमेन हैं उनको वो इजिली सप्रेस कर सकते हैं उनके डिमांड्स को, जैसे कि, और साथ ही साथ उनको कम वेजेस पे, और प्लस वो वर्किंग कंडीशन में भी वुमेन्स कोई भी आवाज़ नहीं उठाती थी। सो अब वही जो मतलब जो बैड सिचुएशंस थी, जो वर्किंग एनवायरनमेंट अच्छा नहीं था, उसमें कुछ रिफॉर्म्स आते हैं ड्यू टू सम लॉज। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट हो जाता है पार्ट, तो प्लीज़ वॉच द कम्प्लीट वीडियो। हाउ अटेंटिव वॉज द गवर्नमेंट? अब क्वेश्चन एक बनता है, जैसे कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन तो कम्प्लीटली धड़ल्ले से चल रहा था, बिल्कुल विदाउट एनी स्टॉपेज वो बिल्कुल चल रहा था, लेकिन इसमें गवर्नमेंट का क्या रोल था? हाउ अटेंटिव वॉज गवर्नमेंट टू द कंडीशन ऑफ वर्क ऑफ वुमेन एंड चिल्ड्रेन? जो वुमेन एंड चिल्ड्रेन थी उस टाइम पर जो काम कर रहे थे, जिनकी सिचुएशन अच्छी नहीं थी, देवर ऑफ सम रीज़न एंड द अदर देवर जस्ट एम्प्लॉयड इन दोज इंडस्ट्रीज, सो उनकी सिचुएशन को लेकर के सरकार क्या सोच रही थी? सो बेसिकली लॉज वर पास्ड इन 1819 प्रोहिबिटिंग द एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रेन। देखिए ये लॉ जो था सबसे पहले कब आया, तो 1819 में आया, एंड व्हाट इज़ इन दिस लॉ, दैट दिस लॉ हैज़ प्रोहिबिटेड एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रेन अंडर द एज ऑफ 9। देखिए 9 वॉज द एज दैट हैज़ बीन सेट, कि इसके नीचे अगर कोई भी लड़का या बच्चा काम करता है देन इट विल बी प्रोहिबिटेड, कम्प्लीटली प्रोहिबिटेड इन फैक्ट्रीज एंड लिमिटिंग द आवर्स ऑफ द वर्क ऑफ दोज बिटवीन द एज ऑफ 9 and 16। देखिए मतलब कि 9 ईयर्स से कम के बच्चे के लिए तो चिल्ड्रन के लिए तो काम करना ही कम्प्लीटली प्रोहिबिटेड था, और 9 ईयर से लेकर के 16 ईयर के बीच में जितने भी बच्चे थे उनकी जो वर्किंग आवर्स थे, उन वर्किंग आवर्स को कंट्रोल और रेगुलेट करने के लिए भी ये लॉ कहीं ना कहीं बहुत ही यूज़फुल था। एंड बेसिकली लिमिटिंग द आवर्स ऑफ द वर्क ऑफ दोज बिटवीन द एज ऑफ 9 and 16 टू 12 hours अ डे, ये कह दिया गया दैट ओनली 12 hours अ डे अ चाइल्ड फॉलिंग बिटवीन द एज ऑफ 9 and 16 वो सिर्फ और सिर्फ 12 घंटे ही किसी भी फैक्ट्री में काम करेगा। इसके बाद बट दिस लॉ लैक द पावर्स नीडेड फॉर इट्स एनफोर्समेंट, बट कहीं ना कहीं हमें देखिए वहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन डेफिसिटी देखने को मिलती है, कहीं ना कहीं इम्प्लीमेंटेशन में कमी देखने को मिलती है। इट वॉज नॉट अंटिल 1833 आफ्टर इंटेंस प्रोटेस्ट बाय वर्कर्स थ्रू आउट द नॉर्थ ऑफ इंग्लैंड दैट एन एक्ट वॉज पास्ड, दैट एक्ट वॉज पास्ड दैट परमिटेड चिल्ड्रेन अंडर 9 टू बी एम्प्लॉयड ओनली इन सिल्क फैक्ट्रीज। ठीक है, सो बेसिकली 1833 यहाँ पे जो हमारा लॉ आया था ये 1819 का लॉ था, देन 1833 में एक लॉ आया था आफ्टर इंटेंस प्रोटेस्ट बाय द वर्कर्स थ्रू आउट द नॉर्थ ऑफ इंग्लैंड दैट एन एक्ट वाज पास्ड दैट परमिटेड चिल्ड्रेन अंडर 9 टू बी एम्प्लॉयड ओनली इन सिल्क फैक्ट्रीज। ठीक है, तो कहीं ना कहीं सिल्क फैक्ट्रीज में चिल्ड्रेंस को एम्प्लॉयमेंट देने के लिए कहा गया था। लिमिटेड द आवर्स ऑफ द वर्क फॉर द ओल्डर चिल्ड्रेन एंड प्रोवाइडेड अ नंबर ऑफ फैक्ट्रीज इंस्पेक्टर्स टू इंश्योर दैट एक्ट वॉज इन्फोर्स्ड। कई सारे जो इंस्पेक्टर्स और मैनेजर्स होते थे फैक्ट्री के, उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि ग्रास रूट लेवल पे इस चीज़ को अच्छे तरीके से फॉलो कराना है, एक्ट को अच्छे तरीके से इन्फोर्स कराना है। फाइनली इन 1847 आफ्टर मोर देन 30 ईयर्स, ठीक है, एजिटेशन द 10 hours बिल वॉज पास्ड। तो बिल का नाम ही यहाँ पे क्या था, बेसिकली 10 hours बिल, और इसमें कहीं ना कहीं एज द नेम सजेस्ट कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ 10 hours रिलेटेड होगा, और 10 hours मतलब कहीं ना कहीं वर्किंग पर डे कंडीशन पे डिपेंडेंट होगा। दिस लिमिटेड द आवर्स ऑफ वर्क फॉर वुमेन एंड यंग पीपल एंड सिक्योर्ड अ 10 hour डे फॉर्मल वर्क। तो इसका मतलब जो पहले यहाँ पे 12 hours अ डे का काम था, अब उसे रिस्ट्रिक्ट करके 10 hours पर डे वर्क में कन्वर्ट कर दिया, स्क्रूटिनाइज कर दिया गया। ठीक है, दीज एक्ट्स अप्लाइड टू द टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज बट नॉट टू द माइनिंग इंडस्ट्री। कहीं ना कहीं माइनिंग इंडस्ट्री पे ये लागू नहीं हो रहे थे, एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि माइनिंग इंडस्ट्रीज जो थी वही कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा वर्स्ट अफेक्टेड थी
वहीं की जो सिचुएशन थी, काम की इन्वायरमेंट की, वो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल ख़राब थी। सो बात करते हैं जो माइंस कमीशन एक्ट था 1842 का जो पास किया गया, सेट अप बाय गवर्नमेंट रिवील्ड दैट वर्किंग कंडीशंस इन माइंस हैड एक्चुअली बिकम वर्स। ठीक है, तो ये आपको समझ आया, वर्किंग कंडीशन जो है वो माइंस में जो खदानें होती हैं, जैसे कि कोयला की खदान, सोने की खदानें, उसमें कहीं ना कहीं वर्स हो चुकी है, मतलब बिल्कुल एकदम एकदम वर्स्ट सिचुएशन, एकदम बर्बाद हो चुकी है। सिंस द एक्ट ऑफ 1813 बिकॉज मोर चिल्ड्रन हैड बीन पुट टू वर्क इन कोल माइंस, क्योंकि 1833 के बाद जो चिल्ड्रंस थे उन्हें कहीं ना कहीं अब ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉय करे जाने लगा कोल माइंस के अंदर, क्योंकि 1833 का जो एक्ट था वो कहीं ना कहीं माइनिंग इंडस्ट्री को टच नहीं कर रहा था। द माइंस एंड द कोलरीज एक्ट 1842 बैंड चिल्ड्रन अंडर 10 एंड वुमेन फ्रॉम वर्किंग अंडरग्राउंड। सो जो वुमेन हैं और जो चिल्ड्रन हैं अंडर 10, मतलब कि 10 प्लस जितने भी होंगे वो काम कर सकते हैं, बट 10 माइनस या फिर जो 10 होंगे वो काम नहीं कर सकते हैं, और साथ ही वुमेन्स भी काम नहीं करेंगी। सो फील्डर्स फैक्ट्री एक्ट लेड डाउन इन 1847 दैट चिल्ड्रन अंडर 18 एंड वुमेन शुड नॉट वर्क मोर देन 10 आवर्स अ डे। तो जैसे 10 आवर्स बिल था वैसे ही ये यहाँ पे ये है। ठीक है, सो इन 10 आवर्स बिल 1947 एंड दिस फील्डर्स फैक्ट्री एक्ट 1847 गाइज, सो चिल्ड्रन अंडर 18 एंड वुमेन शुड नॉट वर्क मोर देन 10 आवर्स अ डे। सो इसने ये सिचुएशन यहाँ पे लेट डाउन कर दी, जो कि मानना सबके लिए ज़रूरी था। दीज लॉज वर टू बी इन्फोर्स्ड बाय फैक्ट्री इंस्पेक्टर्स, बट दिस वॉज डिफिकल्ट टू डू। द इंस्पेक्टर्स वर पुअरली पेड एंड ईजली ब्राइब्ड बाई फैक्ट्री मैनेजर्स वाइल पेरेंट्स लाइड अबाउट द रियल वेजेज ऑफ देयर। सो यहाँ पे जो इंस्पेक्टर्स थे, जो मतलब कि जो देख रेख करते थे या फिर जो रूल्स रेगुलेशंस का काम करते थे, उनको ये काम तो दिया गया दैट आप यू विल कीप एन आई ऑन ऑल दीज थिंग्स एंड आपको यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन कराना है, इन्फोर्स कराना है। बट जो इंस्पेक्टर्स थे वो कहीं ना कहीं उनको पुअर इनकम मिलती थी, लेकिन उनके जो फैक्ट्री मैनेजर्स होते थे, बिकॉज फैक्ट्री मैनेजर्स जो होते हैं वही कहीं ना कहीं मेन रूट कॉज होती हैं किसी न किसी भी तरीके के एक्सप्लॉयटेशन की। ठीक है, वही एक्सप्लॉयटेशन करते हैं सबसे ज़्यादा, क्योंकि उनको ही प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना होता है अपनी फर्म के लिए, अपनी अपनी फैक्ट्री के लिए, अपनी इंडस्ट्री के लिए। सो उन लोग ने क्या किया, उन इन इंस्पेक्टर्स को ब्राइब करना स्टार्ट कर दिया, घूस देना स्टार्ट कर दिया एंड उनसे अपने मन मुताबिक काम करना करवाना स्टार्ट कर दिया। अब इतना सब कुछ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बारे में जान लेने के बाद, जिसमें कि आई टोल्ड यू अलॉट अबाउट द बिगिनिंग ऑफ रॉ ऑफ IR, मतलब कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन, इसके बाद वाई ब्रिटेन वॉज द ओनली प्लेस जहाँ पे ये डोमिनेट हुआ, उसके बाद फर्स्ट टू, देन इसके बाद आई टोल्ड यू अलॉट अबाउट रॉ मटीरियल। ठीक है, देन इसके बाद आई टोल्ड यू अबाउट ट्रांसपोर्ट एंड बेसिकली जो ट्रेडिंग पैटर्न था जिसमें कि कैनाल्स का यूज़ किया गया, उसके बारे में मैंने आपको बताया। देन इसके बाद आपको मैंने बताया था जो बेसिकली प्रोटेस्ट हुए थे, हाँ प्रोटेस्ट के बारे में मैंने आपको बताया इन पार्ट नंबर 4। देन इन दिस पार्ट नंबर 5 आई टोल्ड यू अबाउट दिस रिफॉर्म्स, जो कि लॉज के थ्रू बाय द लॉ कवर हुए। तो कहीं ना कहीं हम लोग ने इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का ईच एंड एवरीथिंग नूक एंड कॉर्नर को कवर कर लिया है, और ये आपको जीएस पेपर वन जो कि गाइज हिस्ट्री होता है, हिस्ट्री प्लस उसमें ही आपको कहीं ना कहीं ग्लोबलाइजेशन के साथ साथ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन भी अपने सिलेबस में चेक करिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सो आप प्लीज़ इसको ज़रूर अच्छे से देखिए। द डिबेट ऑन द अब बात करते हैं कुछ डिबेट के ऊपर, द इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के ऊपर कि प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं इसके। Until the 1970s, historians used the term industrial revolution for the changes that occurred in Britain from 1780s and 1820s. तो ये जो 40 years का जो period span था, इसमें जो भी changes आए ब्रिटेन के अंदर, उस changes को consider करने के लिए industrial revolution का mainly historians reference लेते थे। From then, तब से it was challenged on various grounds. इंडस्ट्रियलाइजेशन हैड एक्चुअली बीन टू ग्रेजुअल टू बी कंसिडर्ड अ रिवॉल्यूशन। ठीक है, इंडस्ट्रियलाइजेशन जो था वो कहीं ना कहीं इतना ग्रेजुअल हो गया कि उसको फिर
रिवॉल्यूशन का नाम दे दिया जाने लगा। रिवॉल्यूशन मतलब बेसिकली क्या होता है, क्रांति, मतलब कि कोई भी चीज़ जो कि बहुत ही लार्ज एक्सटेंट पे होने लगे। तो ये कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियलाइजेशन इतने लार्ज एक्सटेंट पे होने लगा दैट इट इज़ नाउ कॉल्ड टू बी एज अ रिवॉल्यूशन। इट कैरीड प्रोसेसेस दैट ऑलरेडी एग्जिस्टेड टूवर्ड्स न्यू लेवल। दस देयर वॉज अ रिलेटिवली ग्रेटर कंसनट्रेशन ऑफ वर्कर्स इन फैक्ट्रीज एंड अ वाइडर यूज ऑफ मनी। तो जैसे ही इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ा तो लोगों का जो इनरोलमेंट है इन द इन इंडस्ट्रियल एंड फैक्ट्री वर्क्स, उसमें उन लोग की इनरोलमेंट बढ़ी, उससे उन लोग का इनकम बढ़ी। तो यही सारी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि हमें देखने को यहाँ पे मिलती हैं। मतलब कि लोगों का जो रुझान था वो सेकेंडरी सेक्टर, मतलब जिसको हम इंडस्ट्रियल सेक्टर ऑफ द इकोनॉमी कहते हैं, उसकी तरफ वो ज़्यादा कहीं ना कहीं फैसिनेट हुए। अनटिल वेल इंटू द 19th century लार्ज नंबर ऑफ इंग्लैंड रिमेन अनटच्ड बाय द फैक्ट्रीज और माइंस एंड देयरफॉर द टर्म इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन वॉज रिगार्डेड एज इनएक्यूरेट। देखिए इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हम यहाँ पे इसको एक जो इसका कह सकते हैं अगेंस्ट पॉइंट है वो इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि लार्ज पार्ट ऑफ द इंग्लैंड था वो कहीं ना कहीं अभी भी अछूटा था इस चीज़ से, अभी भी अनटच्ड रहा था, जहाँ पे अभी इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का आई भी नहीं देखने को मिला हमें था। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि कुछ एक ऐसा कंसनट्रेटेड पोर्शन था जहाँ पे सबसे ज़्यादा हमें, जैसे कि बर्मिंगम हो गया एंड मैनी अदर प्लेसेस, लंदन हो गई, ठीक है, वेल्स हो गया, ये सारे कुछ प्लेसेस थे। ठीक, तो इंग्लैंड हैड चेंज इन रीजनल मैनर प्रोमिनियंट अराउंड द सिटीज़ ऑफ लंदन मैनचेस्टर। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इंग्लैंड हैड चेंज इन अ रीजनल मैनर प्रोमिनेंटली अराउंड द सिटीज़ ऑफ लंदन मैनचेस्टर बर्मिंगम एंड न्यू कैसल रादर दैन थ्रू आउट दी कंट्री। तो दीज आर सम प्लेसेज जहाँ पे इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंट से वो इम्प्रूव हुआ था। द इम्प्रेसिव ग्रोथ ऑफ कॉटन टेक्सटाइल्स, अब कॉटन टेक्सटाइल्स बेसिकली इंडिया से काफ़ी ज़्यादा रिलेशन रहता था इसका, बेस्ड ऑन न्यू मशीनरी वॉज इन एन इंडस्ट्री दैट रिलाइड ऑन अ नॉन ब्रिटिश रॉ मटेरियल। ठीक है, यहाँ पे नॉन ब्रिटिश रॉ मटेरियल का मतलब यह है कि यहाँ पे जो रॉ मटेरियल था वो कहीं ना कहीं किसी और प्लेस से आ रहा था। एंड फॉर योर ईजीनेस आई आप सबको पता ही होगा दैट उस टाइम पे जो 18th century का टाइम था, 19th century के टाइम पे इंडिया वॉज कॉलोनी ऑफ ब्रिटेन, है ना, दिस यू ऑल नो। ठीक, तो इंडिया वॉज अ कॉलोनी ऑफ ब्रिटेन और कहीं ना कहीं जो इंडिया का जो कॉटन वर्क था, जो कॉटन टेक्सटाइल वर्क था, ये कहीं ना कहीं पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड, अक्रॉस द वर्ल्ड ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर था। तो अब चूँकि इंग्लैंड वालों ने अपना ये काम खुद शुरू किया था तो इनको रॉ मटेरियल की ज़रूरत थी, बिकॉज सबसे पहले तो अमेरिका से रॉ मटेरियल इम्पोर्ट होता था इन इंग्लैंड, बट आफ्टर जब उनको ये लगा दैट अमेरिका इज़ नाउ नॉट एबल टू बी यूज एज एन इम्पोर्टर ऑफ कॉटन, देन दे डिसाइडेड टू सर्च सम गुड सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल फॉर देयर इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन। तो उन्होंने इंडिया को ऑप्ट किया क्योंकि इंडिया में कॉटन की पैदावार और इसका यूज़ अच्छी तरीके से होता था, तो दैट इज़ वाई दे यूज़ इंडिया। सो ऑन नॉन मेटालिक मशीनरी एंड विथ फ्यू लिंक्स टू अदर ब्रांचेज ऑफ इंडस्ट्री, मेटालिक मशीनरी एंड द स्टीम पावर वॉज रेयर अनटिल मच लेटर इन द 19th century। तो मेटालिक मशीनरी जो होती थी उस टाइम पर और स्टीम पावर जो होती थी वो कहीं ना कहीं काफ़ी रेयर देखने को मिलती थी। द रैपिड ग्रोथ इन ब्रिटिश इम्पोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट्स फ्रॉम 1780s अकर्ड बिकॉज हमें रैपिड ग्रोथ गाइस देखने को मिलती है, ओवरऑल ग्रोथ हमें जो 1780s के बाद देखने को मिलती है वो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा होती है, बिकॉज ऑफ द रीजम्पशन ऑफ ट्रेड विद नॉर्थ अमेरिका दैट द वॉर ऑफ अमेरिकन इंडिपेंडेंस हैड इंटरप्टेड। सो रैपिड ग्रोथ इन द ब्रिटिश इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट्स फ्रॉम 1780s अकर्ड बिकॉज ऑफ द रिजम्पशन ऑफ ट्रेड विद नॉर्थ अमेरिका दैट द वॉर ऑफ अमेरिकन इंडिपेंडेंस हैड इंटरप्टेड। दिस ग्रोथ हैड वॉज रिकॉर्डेड एज बींग शार्प ओनली बिकॉज इट वॉज स्टार्टेड फ्रॉम अ लो पॉइंट, ये एकदम शून्य से एकदम लो पॉइंट से स्टार्ट हुई थी, दैट इज़ वाई इट इज़ कंसिडर्ड एज अ वेरी शार्प ग्रोथ। इन सर्चिंग फॉर एन आंसर एज टू वाई ब्रिटिश ग्रोथ मे हैव बीन फास्टर आफ्टर 1815 than before, historians have pointed to the fact that from the 1760s to 1850s Britain tried to do two things simultaneously, pehla to industrialize and to fight wars in Europe,
देखिए दो मेन रीज़न थे यहाँ पे 1815 1815 के बाद जो रैपिड ग्रोथ हमें देखने को मिली इंडिया जो ब्रिटिश के ब्रिटिश ब्रिटिश ग्रोथ देखने को मिली रैपिड 1815 के बाद, वो पहली तो इसका रीज़न था कि इंडस्ट्रियलाइजेशन एकदम अपनी चरम सीमा पे था और एकदम फुल फ्लेज्ड रूप में वे में स्प्रेड हो रहा था, और दूसरी चीज़ यूरोप में वो लोग वॉर लड़ रहे थे, नॉर्थ अमेरिका एंड इंडिया में भी वॉर हो रही थी, एंड एंड इट मे पॉसिबल मे हैव फेल्ड विथ वन। ब्रिटेन वॉज एट वॉर फॉर 36 आउट ऑफ 60 ईयर्स, 36 आउट ऑफ 60 ईयर वो सिर्फ वॉर में ही लगा रहा, एंड फ्रॉम 1760 कैपिटल दैट वॉज बोरोड वॉज यूज टू फाइट द वॉर्स रैदर दैन इन्वेस्टमेंट। सो अब यहाँ पे जो हो रही थी कैपिटल जो थी वो मेनली इन्वेस्ट हो रही थी इन वॉर्स रैदर दैन इन्वेस्टमेंट इन दी इंडस्ट्रीज़। अगर इंडस्ट्रीज़ में इन्वेस्ट करते तो कहीं ना कहीं उनकी ग्रोथ और भी डबल ट्रिपल हो जाती। द वर्ड इंडस्ट्रियल वो यूज विथ इज़ विथ वर्ड रिवोल्यूशन इज़ टू लिमिटेड, द ट्रांसफॉर्मेशन एक्सटेंडेड बियॉन्ड द इकोनॉमिक और इंडस्ट्रियल स्फीयर एंड इन टू सोसाइटी एंड गेव प्रोमिनेंस टू टू क्लासेस, द बोर्गिस एंड द न्यू क्लास ऑफ प्रोलेट्रियंस लेबर्स इन टाउन्स एंड इन कंट्री साइड। तो दो तरीके के यहाँ पे क्लासेस हमें देखने को मिलते हैं, प्रोमिनेंस जो कि अपना इंपॉर्टेंस शो करते हैं जो इन द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द इकोनॉमिक एंड इंडस्ट्रियल स्फीयर्स, तो पहले थे बोर्ग्यूज एंड दूसरे थे प्रोलेटेरियंस। इसका कुछ इंपॉर्टेंट इस्तेमाल नहीं है यहाँ पे, बस जानने के लिए ठीक है। इन 1851 विजिटर थ्रोन द ग्रेट एग्जीबिशन एट द स्पेशली कंस्ट्रक्टेड क्रिस्टल पैलेस इन लंडन। तो पहली चीज़ क्रिस्टल पैलेस कहाँ है, लंदन में, टू व्यू द अचीवमेंट्स ऑफ ब्रिटिश इंडस्ट्री। सो 1851 में एक एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज होती है और उस एग्जीबिशन में मेनली जो ब्रिटिश इंडस्ट्री की अचीवमेंट्स होती हैं और जो प्रोडक्शन की जो भी तरीके होते हैं वो सारी चीज़ें वहाँ पे एग्जीबिशन में शो किए जाते हैं। एट दैट टाइम हाफ ऑफ द पॉपुलेशन वॉज लिविंग इन टाउन, बट ऑफ द वर्कर्स इन टाउन एज मैनी वर इन हैंडीक्राफ्ट यूनिट्स एज इन द फैक्ट्रीज। तो जितने भी लोग टाउन्स में रहते थे वो मेनली सब क्या थे, तो वो फैक्ट्री वर्कर्स थे, वो हैंडीक्राफ्ट वर्कर्स थे। फ्रॉम द 1850s द प्रोपोर्शन ऑफ पीपल लिविंग इन अर्बन एरिया वेंट अप ड्रामेटिकली एंड मोस्ट ऑफ दीज वर वर्कर्स इन द इंडस्ट्री। सो ये बात तो बिल्कुल सही है जो मैंने आपको पार्ट नंबर 2-3 में पढ़ाया था कि जो इंडस्ट्रीज़ होती थी इंडस्ट्री के आसपास मेनली वर्कर्स रहते थे, हैंडीक्राफ्ट रहते थे, वर्कर्स रहते थे, और मेनली जो रिच क्लास होता था वो आउटसाइड दी बाउंड्री साइड पे रहता था ताकि उसे क्लीन एयर एंड वाटर मिल सके, वेयर एज जो वर्कर क्लास था उसको कहीं ना कहीं मजबूरी में उसी पॉल्यूटेड एरिया में रहना पड़ता था जहाँ पर इंडस्ट्रीज़ का सेटअप हुआ था। तो आप यहाँ पे इस पिक्चर में देख सकते हैं, दिस इज़ दी इमेज ऑफ 1851 में जो एग्जीबिशन हुआ था उसकी, द ग्रेट एग्जीबिशन ऑफ 1851 डिस्प्लेड द वर्क्स ऑफ द इंडस्ट्री ऑफ ऑल नेशंस एंड पर्टिकुलरली द स्पेक्टिकुलर प्रोग्रेस ऑफ द ब्रिटेन। तो यहाँ पे स्पेक्टिकुलर जो प्रोग्रेस ब्रिटेन में मेनली हुई थी उसको ही मेन यहाँ पे कहीं ना कहीं शो की गई थी, उसकी शो ऑफ किया गया था, एंड साथ में कई अदर कंट्रीज भी थी। इट वॉज हेल्ड इन लंडन्स हाइड पार्क इन द क्रिस्टल पैलेस मेड ऑफ द ग्लास। आप यहाँ पे देख सकते हैं दैट दिस इज कम्प्लीटली मेड ऑफ द ग्लास एंड दिस इज द क्रिस्टल पैलेस इन लंडन, क्रिस्टल पैलेस इन लंडन, ठीक है। सो क्रिस्टल पैलेस इन लंडन एंड मैन्युफैक्चर कॉलम्स मैन्युफैक्चर इन बर्मिंगम। सो दिस इज ऑल अबाउट दिस पार्ट एंड दिस इज एक्चुअली ऑल अबाउट द थीम नंबर 9। So here today in this part number 5 we have done with complete industrial revolution guys, and in the next we will be dealing with the displacing of indigenous people. So jaisa ki maine bataya that this part, this theme number 9 is very important regarding the GS paper 1 industrial revolution topic, aap syllabus mein dya karke dekh sakte hain।
दैट इज़ वाई इतने डिस्क्रिप्टिव बेसिस पे और पॉइंट वाइज मैंने सारी चीज़ें आपके लिए क्लियर कर दी, एकदम क्रिस्टल क्लियर कर दी। सो अगर अभी भी आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक द वीडियो, ऑल्सो शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड टेल देम कि हाँ एक NCERT सीरीज़ चल रही है, आप प्लीज़ उसको फॉलो करें एंड ऑल्सो सब्सक्राइब इट। एंड ऑल्सो अगर आपके आपके मन में कोई क्वेश्चन है, इफ़ यू हैव एनी सजेशन, एनी क्वेश्चन, एनी क्वेरी, देन यू कैन डू इन द कमेंट सेक्शन, योर क्वेरी विल डेफिनेटली बी रिप्लाइड बाई मी। And till then, be safe, be at your home, and Jai Hind, bye bye.